आज आपण ओडब्ल्यूएससी तरफ जूनियर एक्जिक्यूटिव असिस्टेंट आंसर की रिलीज हो सारी आशा कर समस्त निज निज आंसर की को डाउनलोड करके निज निज मार्क को इवालुएट कर सारे माइंड रे गोटे कन्फ्यूजन आसो एते कटअप कंटिन्यूअसली हाई जाउची एथरे भी सेती कटअप हाई रहबो आमे स्किल टेस्ट पे रेडी होबो कि नै समस्त माइंड रे कन्फ्यूजन आसी पिलांगर कंटिन्यूअसली फोन आसी बिकॉज पब्लिकली मो नंबर अवेलेबल अछि तो सेति पई मो वीडियो बने बाध्य होली एते जन को कहिबाटा भी पॉसिबल हो जिंस सब बुझेबी आपन सुनिबार अछि दया कर सुनिबे अदे स्किप करके पळे बिकॉज एटी बहुत जिंस मो मेंशन करछि टाइपिंग टेस्ट आरंभ करके केते पिला आपन क्वालिफाई करि परबे आ को मान टाइपिंग टेस्ट करि परबे ये कंप्लीट मो पॉइंट ऑफ व्यू रोछि बाकी आपन पॉइंट ऑफ व्यू किछि डिफरेंट थाई पारे बट मन रखिबे टाइपिंग टेस्ट जो मेंशन कराइछि सेटा टिके डिफिकल्ट जो माने ऑलरेडी बहुत दिन हला माने कंप्यूटर के एक्वेंटेड नांती कि प्रैक्टिस करनांती से मानक पई डिफिकल्ट जो माने ऑलरेडी यार कंप्यूटर रे काम करन सब बेले से मानक पई पॉसिबल टाइपिंग स्पीड से माने 40 वाट पर मिनिट से माने डेफिनेटली करके पड़िबे सेति पई ए वीडियोटा बनौछि जो मानक सुनियार अछि दया के सुनि नेबे आ जदि मो वीडियो पसंद नै स्किप करके एटू पळान अननेसेसरी आपन टाइम बर्बाद करबो नै जूनियर एक्जीक्यूटिव असिस्टेंट कटअप जते सॉरी कटअप कोच कटअप ता किछ दिन पर आपन ओडब्ल्यूएससी तरफ पब्लिश हे जिवो जो 1300 पिला माने 10 टाइम्स आपन कैंडिडेट सिलेक्टेड हेबे नेक्स्ट फेज जदि एठी आपन 1 के 2 टाइम्स के 3 टाइम्स आंदा ता डेफिनेटली कटअप एते हाई जाई थांदा जे आपन इमेजिन भी करि पार नथांदे 130 पोस्ट होची जदि से 200 की 300 पिला पिक करथांदे 330 पिला जदि 390 पिला से माने पिक करथांदे 3 टाइम्स तो डेफिनेटली कटअप बहुत ही हाई जाई थांदा बट एठी आपन 10 टाइम्स जाउची तो डेफिनेटली हम भीतर गोटे होप आछि जे काले मोर माने से 1300 पिला भीतर नाम पळे आसीबो तापर मु से आपन जो रोची स्किल टेस्ट रे भलो करके सिलेक्शन नै परबी एमती आपन माइंड रे आसुची तो ठीक अछि सब जिंस को मेंशन करबी फर्स्ट कथा नंबर कैंडिडेट टिके हाई माने सिलेक्टेड करूछन बोली हम मन रे होप बनुछ ठीक अछि नेक्स्ट होची मन केबे जो मान को शिफ्ट किछि पिलांग एमती शिफ्ट लागुछो सिनोनिम एंटोनिम बहुत हार्ड क्वेश्चन पड़छि सर एठी तो किछि ना किछि नॉर्मलाइजेशन लागबो तो डेफिनेटली लागिबो कंटीन्यूअसली सब एग्जाम रे लागी आछी आपन देखि पाते मल्टीपल शिफ्ट क्रिएट होछ माने सेडी नॉर्मलाइजेशन रोल प्ले करूछ गोटे शिफ्ट रे 35 क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट करके पिला जो माने स्कोर भलो करछन्ती आ सेडी सिनोनिम एंटोनिम हार्ड पड़छ जो माने भाबुछन्ती तांकर नॉर्मलाइजेशन डेफिनेटली लागिबो सेति पे मोरडा कि दरकार नै आ जो मानकर इजी थिला से माने भाई जो माने स्कोर कर दिछो 95 96 ठीक अछि यार पिला स्कोर भी करछो 95 96 तो ओरडा कि दरकार नै आपण भी सिलेक्टेड हे पाइबे ओके नेक्स्ट होची जो मानकर स्कोर जो माने जनरल मेल कथा कोची कोंकली जनरल मेल कथा कोची जो मानकर स्कोर 90 प्लस आसुची से मान तो भाई स्किल टेस्ट पूरा आखी बंद करके लगे स्टार्ट कर दिंदु बाकी फाइनल रिजल्ट कोन होची जणा नै कारण हमें जानछे अनसर्टन रहूची पूरा कटअप सेति में हम कोची 90 प्लस स्कोर अछि अपन डेफिनेटली यार अपन स्टार्ट कर दिंदु जो माने केबे टाइपिंग टेस्ट करि ना माने अपन स्पीड एते नै तो डेफिनेटली अपन को टाइपिंग टेस्ट करिया पे पड़िबो आउ जो मानकर मैक्सिमम पिलांगर गोटे कन्फ्यूजन सर आमर स्कोर 8 टू 9 एटा मैक्सिमम पिला एमते यार केवल 100 टू डेफिनेटली आपण पाई जिवे यार 100 टू जेमते 20 टू 30 पिला आपण पाई जिवे जोटे जो माने स्कोर करछुंदी 80 टू 90 पाका पाकी स्कोर करछुंदी बाकी 70 टू 80 भी पिला स्कोर बहुत गुडे पिला अछुंदी ए दिटा को स्कोर भीतर सब तक पिला अछुंदी कहया गले जो मानकर 80 टू 90 भीतर स्कोर अछि तो मु आपण कहूची जदि आपण 85 प्लस अछि तो ट्राई करनियो होप सो आपनकर माने लक फेवर करू बिकॉज़ आज काली का टाइम में जो वाला कट ऑफ जाउची लक ऊपर डिपेंडेंट करिवो ओके 85 प्लस आपण जदि स्कोर हे जाउची तो अपन डेफिनेटली स्किल टेस्ट पे ट्राई करन जो मान को जणा नै बिकॉज़ कंप्यूटर रे स्किल टेस्ट जो टाइपिंग टेस्ट अछि ये बहुत ही इंपोर्टेंट फैक्टर रोल प्ले करिवो बिकॉज़ अपन जानछथि 40 वर्ड पर मिनिट अछि एते सहज भी नो जो माने ऑलरेडी केबे करना सेति में कहूची 85 अछि तो जो माने 80 रो 85 अछि से मानकर चांस अपन जानि परते केते अछि सेति पय यार निजे से बढिया डिसीजन नै कि निजे ऊपर डिसीजन नेबे जदि करिया पय तो करि परिबे सेंति किछि मना नै बट आपन को टाइपिंग टेस्ट करिया पय पड़िबो जो मानकर 85 प्लस जाउची होप्स आपनकर पेपर हार्ड थाई पारे नॉर्मलाइजेशन लागि कि आपन स्कोर आहुरी इंप्रूव हे कि 90 प्लस हे जाय कि किछि भी हे जाय तो सेति पय हम कहूची जो मानकर 85 टू 90 अछि डेफिनेटली से माने जाई परिबे मु आपन देखै देबी पिलांगर पोल ले भी पकैथिली ओके तापर होची टाइपिंग टेस्ट मु देखुची आपनकर सिलेबस रे कोन मेंशन कराई छी आपन सेही अनुसार रेडी रहै पय पड़बो बिकॉज़ एटा इंपोर्टेंट सेथिरे सिलेक्शन होची फर्स्ट कथा होची आपन देखि परते मु एडी पिलांगो पकैथिली जो माने मोर ग्रुप रे थिले जूनियर एक्जीक्यूटिव असिस्टेंट तांको स्कोर केते अछि देखि परते 80 टू 90 भीतर मैक्सिमम पिला ही स्कोर करछन जो 90 प्लस अछन 10% पिला अछन 37 केते पिला अछन देखि परते बाकी 80 टू 90 मैक्सिमम पिला रो स्कोर अछि एटा भी समस्त जानि परते कटअप केते जीवो मु एबे भी कहूची यार अनसर्टन मु किछि ता विषय कहूनी कहि कि से विषय ब्लेम होबा मोर दरकार भी नै बिकॉज़ अनसर्टन कटअप तो कंटीन्यूअसली चलछि ड्यू टू नॉर्मलाइजेशन ओके आ गोटे कथा आपन कहूची स्किल टेस्ट विषय जो कथा कहथि आपन के नोटिफिकेशन को जिवे नोटिफिकेशन स्किल टेस्ट मेंशन काछि देखुन यार मैक्सिमम पिलांगर माइंड रे थिबो सर स्किल टेस्ट केते स्पीड रे कले आपन हे जो मु आपन कहि दोछि आपन एठी देखि देबि ओके टाइपिंग टेस्ट जो लिखा है देखि परते 50 मार्क्स एठी कैरी करछि ओटा कि 10 मिनिट आपन टाइम मिलेबो 10 मिनिट रे आपन को से कहिछि आपन को ईच मिनिट रे केते 40 माने कहया गले स्पीड केते थिया दरकार 40 वर्ड पर आपन को मिनिट हे गला 40 वर्ड पर मिनिट आपन भाबी पाछन आपन थोड़े टाइपिंग करके निजे चेक करम निजर स्पीड केते अछि गोटे कथा एठी छोटे जो मेंशन कर दोछि जो माने एग्री भी न होई पारंती मन किबे
टाइपिंग जिते आम करूँ आप देखिए टाइपिंग करें डेफिनेटली स्लो रहा समस्त जना जब आम न देखिए टाइपिंग करें मैंने प्राक्ट फल हो न देखिए टाइपिंग करें तो डेफिनेटली आप स्पीड टी इंक्रीज होती आप जो नेक्स्ट आप देखिए आप एग्जाम के अच्छी या विषय भी आप नोटिफिकेशन समस्त जानते मुझे देखी दूसरी एग्जाम कैलेंडर मेंशन कर 4-5 जनवरी आप एग्जाम कंडक्ट कर माने जो स्किल टेस्ट आप टाइपिंग टेस्ट रहा पूर्व दयाक रेडी हो बिकज मसे खंडे लगे जो मान के प्रिपेरेसन करना तो डेफिनेटली मसे खंडे लगे ये जो टाइपिंग टेस्ट आपकी माने से एफिशिएंसी आसापे एत इजी नुह कहीदेटा 40 वर्ड पर मिनिट टाइपिंग कला आप स्लो हो जाइए तो आप थे कीबोर्ड आनिक टाइपिंग करें मोबाइल टाइपिंग करें इजी बट थे यार कीबोर्ड टाइपिंग कर ओके तो टाइपिंग टेस्ट बहुत इंपोर्टेंट रोचे आप प्रैक्टिस कले ही पॉसिबल विदाउट प्रैक्टिस पॉसिबल नो ऑब्जेक्शन आप रेज करेंगे गोटे क्वेश्चन था वैक्सीन मतलब क्वेश्चन पचारे एटा मो हिसाब से आंसर दे देती आप जानते से क्वेश्चन आई थिंक मुझे देखी दूसरी गोटे सेकेंड रुहतु मुझे क्वेश्चन देखी दूसरी क्वेश्चन था मो पाखे से क्वेश्चन हूँ यहाँ आप ओके ये क्वेश्चन जो था मैक्सिमम पिला क्वेश्चन से डाउट होता से डाउट को मुझे क्लियर करूँ फास्ट कथा देखो ये आई एम गोइंग टू रिसीव द फर्स्ट पेज डैश एनुअल डे फंक्शन ओके मैक्सिमम पिला कहे ऑन आउ इन देखो मो हिसाब से तो ऑन बट ये आप OSS इन पिक कर तो आप ऑब्जेक्शन दे पारे जब आप किसी एविडेंस अच्छे आप डेफिनेटली आड ऑन करके मो हिसाब से भाई ऑन आपको लगू जब इन कौन पर लगुच मत जो कमेंट रे कहे कारण किसी पिला मतलब सर इन भी पॉसिबल हो पारे से कहूँ बट मुझे एग्जाम देती डेफिनेटली मुझे ऑन पिक करके जाती ये गोटे क्वेश्चन था आप बाकी आउरी एमती ना गोटे क्वेश्चन आहरी बहुत गुटे क्वेश्चन अच्छे ऑब्जेक्शन कथा मुझे लिखी कौन आप जानते यार 2.5 मार्क कौन कहली प्लस 2.5 मार्क यहाँ ही मैटर कर कारण -0.625 होची सहित 0.25 भी मैटर कर सिलेक्शन को लेकिन 1300 भितर आसपा लांगुएज टेस्ट है क्वेश्चन से कंटिन्यूअसली इजी कर तो हाई कट ऑफ जीवार चांसेस भी बनूची तो से कहली 90 प्लस अच्छे आप ट्राई करेंगे बाकी कट ऑफ 95 कि 92 कि 90 कि 85 किसी भी जीव से भाई अनसर्टन पूरा क्लियर कट आप जानते क्वेश्चन इजी से पिक कर जहाँफल कट ऑफ एत हाई रही तो बाकी मुझे कहीदेली यार जो मान स्कोर भितर भैरी कर डेफिनेटली से कौन करेंगे टाइपिंग टेस्ट में ट्राई करेंगे डेली घंटे 1.5 घंटा टाइम करके टाइपिंग टेस्ट आप करेंगे कीबोर्ड ही करेंगे बिकज आप कीबोर्ड ही यूज करार ना कि लैपटॉप की आप कीबोर्ड डायरेक्ट लगे यूज करेंगे आशा करुँच जो मैंने इनफॉरमेशन जाना जानीगले ये मुझे वीडियो को एंड करुँच वीडियो को शेष पर देखिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद ओके आउ गोटे कथा ऑब्जेक्शन रेज करेंगे आप डायरेक्टली ऑफिशियल वेबसाइट को आसवे कौन करेंगे ऑफिशियल वेबसाइट को आसवे वेबसाइट आप देखिए देखी दूसरी ऑफिशियल OSS ऑफिशियल वेबसाइट आसला आपको जावाई पड़ो एबे तो ऑफिशियल वेबसाइट बहुत स्लो अच्छे आपन ऑब्जेक्शन अच्छे आप निजर ऑब्जेक्शन दे पारे तो ये वीडियो को एंड कर वीडियो को शेष पर देखिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।